नमस्कार, मैं हूँ जया प्रजापति और मीठी मनवार में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ घर पर आसानी से बनने वाली एक ऐसी रेमेडी जो किसी भी खांसी में बहुत ही लाभदायक है। ये बच्चों को भी दे सकते हैं और बड़े बुजुर्गों को भी दे सकते हैं। ये कोरोना खांसी में भी बहुत ही लाभदायक है। इससे गले की खराश भी दूर होती है। इसे सुबह भूखे पेट या शाम को सोते समय लिया जा सकता है। तो चलिए बनाते हैं खांसी जुकाम के लिए घर पे बनी हुई रेमेडी। तरह तरह की रेसिपी देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। इसको बनाने के लिए लेंगे हम थोड़ी सी काली मिर्च, 2 चम्मच शहद अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर लिया है। इसमें थोड़ा सा सेंधा नमक लिया है। इसमें हमने 4-5 लौंग लिए हैं और ये थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा लिया है। अब हम एक पैन में काली मिर्च और लौंग डाल देंगे। लौंग हमें टूटा हुआ नहीं लेना है, फूल वाला लेना है। अब हम इनको हल्का सा भून लेंगे। लौंग और काली मिर्च भूनकर तैयार हो गए हैं। इन्हें हल्का ही भूनना है। अब इन्हें बाहर निकाल लेंगे। अब हम इन्हें बारीक कूट लेंगे। हमने लौंग और काली मिर्च को कूट कर तैयार कर लिया है। अब हम अदरक को कद्दूकस कर लेंगे। अब एक छोटा सा साफ सुथरा सूती कपड़ा ले लेंगे और अब इसमें कद्दूकस की हुई अदरक डाल देंगे। अब हम अदरक का जूस बाहर निकाल लेंगे। इस तरीके से इसका जूस बाहर निकल जाएगा। दो चम्मच शहद में हम आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल देंगे। Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. आधा चम्मच ये हम अदरक का जूस डाल देंगे। अब इसमें 1 चुटकी हल्दी डाल देंगे। अब इसमें 2 चुटकी सेंधा नमक डाल देंगे। हल्दी एंटीसेप्टिक की तरह काम करती है और सेंधा नमक से हमारा गला साफ होता है। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से हमारी रेमेडी बनकर तैयार है। इसे बड़ों को आधा चम्मच दे सकते हैं, बच्चों को 1/4 चम्मच दे सकते हैं और 2 से 3 साल के बच्चों को हम अंगुली से चटा सकते हैं। ये रेमेडी किसी भी खांसी में बहुत ही फायदेमंद है और घर पर ही आसानी से बन जाती है। अगर आपके घर में भी किसी को खांसी है तो ये रेमेडी ज़रूर बनाइए और अपने अनुभव मीठी मनवार पर शेयर करें। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें तथा साथ ही बेल आइकन दबा दें, जिससे नई नई रेसिपी की जानकारी आपको सही समय पर मिलती रहे। एक बार फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।